बरसात में बढ़ते वायरल इन्फेक्शन से कैसे बचें? इन दिनों भारत में फैल रहे हैं कई मौसमी रोग। सबसे ज्यादा देखे जा रहे केस डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया, टाइफाइड, सर्दी खांसी और गले का इन्फेक्शन। हमारे डॉक्टर सुधीर कुमार और डॉक्टर जितेंद्र रोहिल्ला देते हैं सही उपचार। और न्यूट्रिशन एक्सपर्ट युमना शम्सी संतुलित आहार के लिए मार्गदर्शन करती है। लक्षण नजरअंदाज न करें। आज ही संजीवनी प्लस हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट बुक करें और सही इलाज पाएं।